बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद यूनुस और मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा खराटों के बेहतरीन इलाज के बारे में। दोस्तों, कुछ लोगों को ये मसला होता है कि वो नींद में जो है बहुत ज़्यादा खराटे लेते हैं, जो कि इस बंदे को जो है सांस लेने में दुश्वारी भी होती है और साथ सोए हुए लोगों को नींद को भी जो है ये डिस्टर्ब करता है। तो दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में खराटों का जो है बेहतरीन इलाज बताऊंगा। तो दोस्तों, इसका एक आसान इलाज, बिल्कुल आसान और सस्ता इलाज मैं आपको आज बताऊंगा। दोस्तों, इसका इलाज ये है कि आप जो है सरसों का तेल जो है वो नाक में डालिए। सरसों के तेल को जो है नाक में डालिए। ऐसा करें दोस्तों कि सरसों के तेल को जो है एक ड्रॉपर में डाल लीजिए और रोज़ाना रात को जो है 4 से 5 कतरे जो है वो आप नाक में डाल लीजिए। तो इंशाल्लाह कुछ अरसे में जो है आपका ये मसला ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों, सरसों का तेल जो है वो हर जगह पे अवेलेबल है। आपने बस उसे गर्म करना है, फिर इसको ठंडा करके इसको जो है एक ड्रापर में डालिए और रोज़ाना रात को जो है 4 से 5 कतरे जो है आप नाक में डाल लीजिए। इंशाल्लाह कुछ ही दिनों में आपका ये मसला ख़त्म हो जाएगा और आप फिर जो है नींद में खराटे नहीं लेंगे। दोस्तों, आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि इस तरह की मज़ीद नई मालूमाती वीडियो आपको मिल सके। अस्सलाम वालेकुम।